अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फरीदा इकबाल और आप देख रहे हैं इंडियन देसी किचन। आज हम बताएंगे आपको खांसी का नुस्खा। अगर ये नुस्खा आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। ये नुस्खा बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है और बहुत फ़ायदे का नुस्खा है। ये खांसी एकदम ठीक हो जाती है, जिसको बहुत ज़्यादा खांसी उठती है उसके लिए नुस्खा है। देखिए, हमने ये 2 अमरूद लिए हैं। ये हमारे घर के पेड़ के टूटे हुए अमरूद हैं। अमरूद तो ज़्यादातर आसानी से मिल ही जाते हैं सबके घरों में, तो इसे अमरूद को हमने धो लिया है। 2 अमरूद लिए हैं। एक नुस्खे में हमें 2 अमरूद की ज़रूरत पड़ती है। और ये 10-12 काली मिर्च है, इनको हमें पीस लेना है। और ये थोड़ा सा काला नमक है। हम आपको बताते हैं किस तरह से बनता है। देखिए, हमने गैस जलाया, गैस को हमने हल्की आंच कर ली, इस पर अमरूद को रख दिया। हमें इसे अमरूद को भूनना है हल्की आंच पर। ये किसी चीज़ से चिमटे से पकड़ लीजिए या फिर छुरी से इसमें लगा लीजिए छुरी को और इस तरह से भून लीजिए। हल्का हल्का भूनना है, सही करें। तेज़ आंच पर नहीं भूनना, क्योंकि वो तेज़ आंच पर भूनेंगे तो ये जल जाएगा ऊपर से और अंदर तक नहीं आंच पहुँचेगी इस तक। ये अंदर तक भूनना चाहिए, इसलिए हल्की आंच पर ही भूनना है, इसका ध्यान रखें। देखिए, ये भून चुका है। इस तरह से इसे भूनना है और दूसरा भी हमें इसी तरह से भून लेना है। आपको बताते हैं किस तरह से अब खाया जाएगा। देखिए, ये भून लिया हमने, इसको अब काटना है दोनों अमरूद को। अब इसका ये बीच का हिस्सा है, ये निकाल देना है हमें और इसके हमें 4 हिस्से कर लेने हैं अमरूद के। और इस अमरूद को 4 हिस्से करने के बाद में इस पर काली मिर्च डालनी है और काला नमक डालना है। और इसको रात को सोते वक्त लेना है। जब सोने के लिए लेटें आप, उससे पहले इसे खा लें और आराम से सो जाएं इसे खाकर। तो ये खांसी के लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा है। आपको खांसी से बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा। 3-4 दिन आप इसको खाइए, आपकी खांसी इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएगी। कोई दिक्कत नहीं रहेगी खांसी में। तो इसलिए आप इसे ट्राई करें। आप इसे बच्चे भी, बूढ़े भी और जवान भी कोई भी ले सकता है। ये फ़ायदे की चीज़ है, कोई नुकसान तो इसमें है नहीं। अमरूद फ़ायदा ही देता है हमेशा, तो इसलिए इसे इस्तेमाल करके देखें। बहुत ही अच्छा नुस्खा है ये और अब बन भी आसान तरीके से जाता है। इसको कोई बनाने में परेशानी की बात नहीं है। अगर ये नुस्खा आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगी है। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे कुछ नया लेकर। अल्लाह हाफिज़।